2500 किलोमीटर प्रति घंटा वाले फाइटर जेट को जमीन पे बने 2 किलोमीटर वाले रनवे पे तो उतारना पायलट्स के लिए बहुत ही इजी है, लेकिन नेवी जहाज के 200 मीटर वाले कैरियर पर कैसे लैंड करवाते हैं और कैसे ही उड़ान भरते हैं, चले जानते हैं। कई सिचुएशन में तेजी से आते हुए विमान ठीक से काम नहीं करता है तो करोड़ों का ही विमान पानी में गिर जाता है। पहले के नेवी के जहाज आज के एडवांस एयरक्राफ्ट से अलग होते थे। इन जहाज़ों का अगला हिस्सा ऊपर की ओर होता था, जिससे कि फाइटर जेट आसानी से टेक ऑफ कर सकते थे। लेकिन अब के फाइटर जेट इतने एडवांस हो गए हैं जो कम टाइम में स्पीड गेन करते हुए उड़ान भर लेते हैं, लेकिन इनको रोकना उतना ही मुश्किल है। ये विमान जब 300 किलोमीटर प्रति घंटा से लैंड करते हैं तो अरेस्टेड वायर से फंसा के रोका जाता है और इस दौरान वायर ना फंसता है तो वह दोबारा टेक ऑफ कर जाता है। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।